अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल डेली व्लॉगिंग एंड कुकिंग ट्यूटोरियल। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी है चिकन पुलाव की। तो चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। तो सबसे पहले मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज इसमें कट कर लिया। अब जी हमने इसमें ऑयल ऐड करके प्याज को लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक इसमें फ्राई करना है। जब ये लाइट गोल्डन फ्राई हो जाए तो इसमें हम साबुत गरम मसाला ऐड करेंगे, तेज़पत्ता और काली मिर्च और 3-4 अदद लौंग और थोड़ा सा ज़ीरा इसमें ऐड करके इसे पकाएंगे। जब वो थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा प्याज के साथ तो इस स्टेज पर आकर हमने टमाटर और हरी मिर्च जो मैं काट के रखी हुई थी पहले से ही वो ऐड कर दी हमने। उसके बाद हमने जी इसमें स्पाइसेस ऐड कर दिए। स्पाइसेस में सिर्फ़ और सिर्फ इसमें नमक जाएगा। उसके बाद जब ऑयल ऊपर आ जाएगा, टमाटर अच्छी तरीके से गल जाएंगे, 1 कप फेंटा हुआ दही इसमें हम ऐड कर देंगे और इसे अच्छी तरीके से पकाएंगे जब तक कि ऑयल ऊपर ना आ जाए। इसे हम 2 से 3 मिनट के लिए ढक देंगे। तो देखिए जी, यहाँ पर हमारी बहुत ही अच्छी, बहुत ही सॉफ्ट मज़ेदार सी ग्रेवी रेडी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे और आंच तेज़ कर देंगे ताकि इसकी भुनाई अच्छी तरीके से हो जाए। इसकी अच्छी तरीके से भुनाई करने के बाद जब ऑयल ऊपर आ जाएगा तो अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे चिकन की बहुत ही अच्छी तरीके से भुनाई हो चुकी है, ऑयल ऊपर आ चुका है। तो अब हम इस पर पानी ऐड करने लगे। मैंने यहाँ पर 2.5 कप चावल लिए थे तो मैंने यहाँ पर 5 गिलास पानी ऐड कर दिया और इसको तेज़ आंच पर ढक्कन ढककर पकने के लिए रख दूँगी जब तक कि पानी में बॉईल ना आ जाए। तो यहाँ पर हमारे पानी में बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें भिगोए चावल जो मैंने पहले से भिगो के रखे हुए थे अब इसमें ऐड कर देंगे और चाइनीज़ नमक भी साथ ही मैंने ऐड कर दिया था। तो देखें जी, अब इसको हम तेज़ आंच पे पकने देंगे जब तक कि पानी इसका खुश्क ना हो। जितने में हमने सलाद और रायता रेडी कर लिया था। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ये हमारे राइस का पानी खुश्क होने लगा है। थोड़ा मज़ीद पानी खुश्क हो जाए तो फिर हम इसको दम पर लगाएंगे। तो चलें जी, ये हमारे चावलों का पानी अच्छी तरीके से खुश्क हो चुका है। अब हम यहाँ पर दम लगाते हैं। ये मैंने चावलों को दम पर लगा दिया। नीचे मैंने तवा रख दिया था ताकि चावल नीचे लगे ना, और पहले मैंने आंच तेज़ रखी ताकि तवा गर्म हो जाए। उसके बाद मैंने आंच बिल्कुल स्लो कर दी थी। तो देखें जी, माशाल्लाह से कितनी ही प्यारी खूबसूरत लुक आ रही है। बहुत ही मज़ेदार हमारी चिकन पुलाव रेडी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब